11वीं वाहिनी एसएसबी के उप महानिरीक्षक ने उच्च हिमालय सीमा चौकियों का किया निरीक्षण। जवानों का बढ़ाया हौसला। सीमावर्ती ग्राम रोंगकांग में बांटे पानी के टैंक। 11वीं वाहिनी एसएसबी के उप महानिरीक्षक डीएन बॉम्बे ने चीन सीमा से सटे नाबीडांग, कालापानी, गुंजी, गरब्यांग व बूदी उच्च हिमालयी चौकियों का स्थलीय निरीक्षण किया और दुर्गम इलाकों के विषम परिस्थितियों में तैनात अधिकारियों और जवानों से मिलकर उनका हौसला बढ़ाते हुए सतर्क और चौकसी के साथ ड्यूटी करने की हिदायत भी दी। इस दौरान गुंजी चौकी में सिविक एक्शन योजना के तहत 11वीं वाहिनी एसएसबी के उप महानिरीक्षक के नेतृत्व में ग्राम रोंगकोंग के 27 परिवारों को पानी की टंकियां भी वितरित की गई। उन्होंने 12 महीने गांव में रहने वाले ग्रामीणों की समस्याओं के बारे में भी जानकारी ली। इस दौरान कमांडेंट महेंद्र प्रताप, गुंजी पोस्ट कमांडर इंस्पेक्टर अनूप सिंह रावत, ग्रामीण सहित अन्य अधिकारी व जवान मौजूद रहे। ब्यासवैली के 5 गांवों की शादियों में शराब पर प्रतिबंध। ब्यास ऋषि मेला समिति ने यरजुमखू के ग्रामीणों के संग बैठक में लिए गए विभिन्न निर्णय। ब्यास ऋषि मेला समिति के संरक्षक कुशल नपलचाल व अध्यक्ष मदन नब्याल के नेतृत्व में नाबी मिलन केंद्र में बैठक हुई, जिसमें यरजमखू समिति के अंतर्गत आने वाले ग्राम सभा नपलचू, गुंजी, रोंगकोंग, नाबी, कुटी में हुई बैठकों में लिए गए निर्णयों के प्रस्ताव पेश किए गए। बैठक में अंतिम निर्णय के तौर पर विवाह में विदेशी मदिरा पर पूर्णतया रोक लगाने, फिजूल खर्ची को रोकने के लिए हल्दी कार्यक्रम पर पूर्णतया रोक लगाने, लड़की के विवाह में उपहार के तौर पर नगद राशि भेंट करने, कन्या की विदाई पर समस्त ग्राम सभा वासियों का उपस्थित होना अनिवार्य रहने सहित कुल 17 नियम तय किए गए। उल्लंघन करने वाले परिवारों को 5500 रुपए का अर्थदंड देना होगा। बैठक में अंजू रोंकली, गंगोत्री देवी, रावती देवी, प्रियंका देवी, प्रेमा कोटियाल, फाल्गुनी नपलचाल, आरती नब्याल, अशोक नब्याल, दीपक रोंकली, हरीश कुटियाल, जमन सिंह, दीवान सिंह, बिशन सिंह सहित आदि लोग मौजूद रहे। आपदा संघर्ष समिति के पदाधिकारियों ने जवाहर सिंह नब्याल स्टेडियम के राहत शिविर में पीड़ितों के संघ की बैठक। आपदा संघर्ष समिति के अध्यक्ष नेत्र सिंह कुंवर, श्यामचंद्र खरकवाल, लक्ष्मी गुंजाल ने जवाहर सिंह नब्याल स्टेडियम के राहत शिविर में क्षेत्र के आपदा पीड़ितों के संग बैठक की, जिसमें पीड़ित परिवारों के विस्थापन सहित बेघर हुए परिवारों को नया मकान बनने तक उचित स्थान पर रखने की मांग की गई। नेत्र कुंवर ने कहा कि संघर्ष समिति पूरी तरह से पीड़ितों के संग खड़ी है। शासन प्रशासन को महीनों से राहत शिविर में रह रहे लोगों को विस्थापित कर शीघ्र राहत देनी चाहिए। उन्होंने कहा कि यदि आपदा पीड़ितों की अनदेखी होगी तो आपदा संघर्ष समिति आंदोलन के लिए बाध्य होगी। भूमि स्वामित्व पर महिला अधिकारियों के लिए अर्पण संस्था ने क्षेत्र में चलाया अभियान। अर्पण संस्था के द्वारा एक्शन एंड के सहयोग से जिले के धारचूला, कनालीछीना, दिरियाहाट विकासखंड के गांवों में भूमि स्वामित्व पर महिला अधिकारियों के लिए 9 मार्च से अभियान चलाया जा रहा है। आज धारचूला के तल्ला नया बस्ती सीपू में अभियान चलाया गया, जिसमें महिलाओं के लिए विभिन्न विषयों पर महिला पुरुषों को जागरूक करते हुए विभिन्न जानकारियां दी गई। इस दौरान जागरूकता रैली भी निकाली गई। किसी का पति मर जाता है, वो बेचारी तो न घर की न घाट की रहती है, वो बेचारी क्या करेगी। उसके लिए ये जमीन क्या हर चीज़ महिलाओं के नाम पे बराबर का हकदार माना जाना चाहिए, चाहे प्रॉपर्टी में हो, चाहे ज़मीन में हो, चाहे किसी चीज़ में भी हो। क्योंकि वो कल के दिन किसी का लड़का होता है, अरे माँ है कहा तो बच्चे ने बस 2 टाइम का रोटी देना छोड़ देते हैं। वो महिलाएं तो ऐसी रह जाती है ना, बहू ही हर किसी की अच्छी नहीं आती है। उसमें कहाँ जाती है, ज़मीन पे बात आ जाती है, जेवर में बात आ जाती है। जब उसके पास सब थोड़ा बहुत अपने पास प्रॉपर्टी होगी, उसी के लालच से तो कोई उसकी सेवा करेगा और क्या कहते हैं, हर किसी को मान्यता मिलेगी, क्योंकि हर भेदभाव नहीं रखेंगे ना। जैसे पेंशन मिलती है, आर्मी ऑफिसर आदमी है जिसका जॉब है, वो पेंशन के लालच से बुड्ढू को बस सयानों को पूछ रहे हैं। वो जो बेचारी लिखी पढ़ी नहीं है, अंगूठा छाप है, कोई नहीं, महीने की तनख्वाह उसकी हर कोई खा रहा है। कोई नहीं कहेगा कि हम नहीं खा रहे हैं करके। उस बेचारी को महीने के 500 रुपये नहीं मिल रहे हैं। उसकी लड़कियां आ रही हैं, चाहे बहुएं आ रही हैं, अल्लाह फल्लाह कितने लोग आते हैं ना, उनको 10 रुपये उनके हाथ में देने के लिए नहीं है। वो क्या करती है, रोती है, रो के अपना दिल हल्का करती है। उनको हक जगह जाए, जैसे पेंशन मिलता है, चाहे पति उनका नहीं है, चाहे लड़का जिसका भी लाता है, ज़्यादा से ज़्यादा उसको 10,000 भी मंथली में मिलती होगी तो 5,000 उसको उसकी अपनी माँ को देना चाहिए, क्योंकि वो अपनी ज़रूरत की चीज़ें पूरा कर सकती है, अपना मन हल्का कर सकती है ना। ये चीज़ बहुत जरूरी है, हक होना चाहिए। और ज़मीन संपत्ति हर चीज़ में महिलाओं का बराबर का सम्मान मिलना चाहिए। यही चीज़ से आगे
जो है ये न्याय अन्याय की बात नहीं होनी चाहिए इसमें। ये पॉइंट हमेशा याद रखना है, चाहे कोई भी हो। महिलाओं के लिए जो आगे कह रहे हो ना, आगे मुंह से बोल के नहीं, करके दिखाना पड़ेगा, तब जाके होगा। कैसे करेंगे ये सवाल हो रहा है। वो कैसे करेंगे, वो देखिए, जिस समय ये चीज़ें कही जा रही हैं, सुन रहे हैं हम, कहीं पर कुछ बात आ जाती है, कोई कहीं पर कुछ कागजात की बात आ जाती है, तो वहाँ पर क्या होगा, सिर्फ पति का नाम क्या है, शौहरा नाम क्या है करके वो नहीं लिखना है, उसमें उनके परिवार के सज्जनों का नाम लिखना है, और किसके पास क्या प्रॉपर्टी है और किसमें किसका होना चाहिए, ये इम्पोर्टेंट रखता है इसमें। पुलिस उपाधीक्षक महेश जोशी ने थाना नाचनी सहित थाने के लिए बन रहे नए भवन का किया स्थलीय निरीक्षण। पुलिस उपाधीक्षक महेश जोशी ने नाचनी थाने का निरीक्षण किया, जिसमें थाना अध्यक्ष चंदन सिंह बिष्ट, थाने में नियुक्त सभी कर्मी आदि उपस्थित रहे। पुलिस उपाधीक्षक द्वारा थाने के मालखाना, थाना कार्यालय, आर्म्स एम्युनिशन, आपदा उपकरणों, अभिलेखों, CCTNS, थाना भोजनालय का निरीक्षण करते हुए कर्मियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए। थाने के लिए बन रहे निर्माणाधीन भवन के कार्य का भी स्थलीय निरीक्षण करते हुए निर्माण कार्य के दौरान आवश्यक दिशा निर्देशों का सख्ती से पालन करने के लिए भी निर्देशित किया।